देख ए पर्यंत आम पढ़ी सारी फ्यूरन और थायोफेन विषय पाठ आ गोटे फाइव मेम्बर्ड आरोमेटिक हेट्रोसाइक्लिक अच्छी किए सीए ना तुम जब जानी नाटा हूँ ये गोटे फेमस किए पाइरोल प्यूरोल प्यूरोल बा पाइरोल जहाँ पढ़च पढ़ इटा कौन हुए एमितिया जिनस सी फोर एच फोर एन एच और या को आम लिखु सी फोर एच फाइव एन ओके एटा जिनस जानी है ठीक अच्छे तो एटा थला ता मॉलिक्युलर फॉर्मूला आउ काल विलंब न करी कौन करिबा डायरेक्टली ता सिंथेसिस देखिबा तो एंदी कली प्रिपेरेशन ला प्रिपेरेशन केमिती हुए तो देख प्रिपेरेशन में कौन अच्छी ना फास्ट के अच्छी फ्रॉम एसिटिलिन एक रे कौन अच्छी फ्रॉम एसिटिलिन एसिटिलिन रु केमिती प्रिपेयर हुए ना एमती एसिटिलिन एलोंग विथ आमोनिया जेमिति सेटारे करथिले कोन एच टू ए सेठी कोन हे जीव एनएच दरकार एनएच पई कोन नबा आमोनिया एलोंग विथ आमोनिया इज हीटेड इन ग्लिसेरल ग्लिसेरल टा सॉल्वेंट हिसाब रे यूज हुए एट कते कहले एक्सक्यूज मी एट 200 डिग्री सेंटीग्रेड टू गिव कौन है जीव पाइरोल ओके एट 200 डिग्री सेंटीग्रेड टू गिव पाइरोल ठीक अच्छे तो एथरे कौन है जाउची ना एमती देख एटा सी एच एच टा को एपट को लिख एच सी ट्रिपल बॉन्ड सी एपटे एच प्लस गोटे देली एठे पूरा सेम स्टाइल रे एटा भी लिख ल तो बर्तमान ए दीटा ये है गला परे केमती होची एठ रखिब एन एच थ्री हब तो एटा ग्लिसेरल देल हिट कल एक्सक्यूज मी है जीव कौन एठ एच टू पल बाकी बनटा एठिकी गोटे एठिकी गोटे एठिकी गोटे कौन थंडा हो गला ये सांगे सांगे किछि नथिला ओके एटा है जीव एठी रही जीव एन एच प्लस कौन हो जाऊँगी एच टू एटा कौन हो जाऊँगी ना पाइरोल एटा कौन है पाइरोल ठीक अच्छे एटा गोटे मेथड गला दुई नंबर मेथड रे कहली फ्रॉम फ्रॉम कौन कहली अमोनियम फ्रॉम अमोनियम म्यूकेट म्यूकिक एसिड म्यूसिक एसिड बा म्यूकिक एसिड पढ़ाई थी तो तारा अमोनियम सॉल्ट नहीं जीव ठीक अच्छे ये कौन कही तुमको तीनटा स्टेप हुए तीनटा स्टेप हुए तो ठीक रे ताको देखिले हम हाँ कहली व्हेन अमोनियम म्यूकेट इज हीटेड विथ हीटेड विथ कहा सहित से हिट हो ना या सहित ग्लिसेरल ग्लिसेरल ताहले कौन है जीवो टू गिव
ଏଇଠି ଦିଏ ତମକୁ ମ୍ୟୁସିକ୍ ଏସିଡ୍ ବା ମ୍ୟୁକିକ୍ ଏସିଡ୍ ହେଲା। ଏଇ ମ୍ୟୁକିକ୍ ଏସିଡ୍ଟା ବା ମ୍ୟୁସିକ୍ ଏସିଡ୍ ଦିସ୍ ମ୍ୟୁସିକ୍ ଏସିଡ୍ ଅଣ୍ଡର ଗୋଜ୍ କ'ଣ ଅଣ୍ଡର ଗୋଜ୍ ଆଇରେ କହିଲି ତମର ଡିହାଇଡ୍ରେସନ୍ ଫାଷ୍ଟ କ'ଣ ହେଇଯିବ ଡିହାଇଡ୍ରେସନ୍ ସେକେଣ୍ଡ ବିଟ୍ରେ କ'ଣ ହେଇଯାଏ ଡିହାଇଡ୍ରେସନ୍ ପରେ ତମର ହବ ଡି କାର୍ବୋକ୍ସିଲେସନ୍ ଓକେ ଡି କାର୍ବୋକ୍ସିଲେସନ୍ ପରେ ଥାର୍ଡ଼ରେ କହିଲି ସେ କ'ଣ ହେଇଯାଉଛି ରିଙ୍ଗ କ୍ଲୋଜର୍ ରିଙ୍ଗ କ୍ଲୋଜର୍ ବାଏ ଏଲିମିନେସନ୍ ଅଫ୍ ୱାଟର୍ ବାଏ ଏଲିମିନେସନ୍ ତିନିଟା ଷ୍ଟେପ୍ ଏଥିରେ ହେଉଛି ଏଲିମିନେସନ୍ ଅଫ୍ ୱାଟର୍ ଆଉ କ'ଣ ଏଇ ସବୁ ତକରେ ହେଲା ଏଲିମିନେସନ୍ ଅଫ୍ ୱାଟର୍ ସିଓ ଟୁ ଆଣ୍ଡ NH3 ଏଇ ସବୁ ଜିନିଷ ବାହାରିବ ଠିକ୍ ଅଛି ତିନି ତିନିଟା ଜିନିଷ ଏଥିରେ ବାହାରୁଛି ଦେଖିବା ରିଆକ୍ସନ୍ଟା ଦେଖିଲେ ଜାଣିପାରିବା ଠିକ୍ ଅଛି ଦେଖ ଆମୋନିୟମ୍ ମ୍ୟୁକେଟ୍ ସେଇଟାକୁ ଲେଖିବାର ଅଛି ତ ମ୍ୟୁସିକ୍ ଏସିଡ୍ରୁ ତମେ ମନେଥିବ ଯଦି ଏଇଟା କ'ଣ ହେଇଥିବ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଏଇଟା ପ୍ରାୟ ଟାଇମ୍ ପରୀକ୍ଷାରେ ପଚାରେ HOH ଏଇଠି କ'ଣ ଅଛି HOH ହବ ଏଇଠି କନେକ୍ସନ୍ ରହିଲା ଇଏ କାହା ସହିତ ଲାଗିଥିବ ନା ଏଇଠି ଗୋଟେ ରହିବ ସି ଏଠି ରହିବ ଏଚ୍ ଏଇ ପଟକୁ ରହେ କ'ଣ OH ଏଇ ଜାଗାରେ ରହିବ COONH4 ହବ ତ ସେମ୍ ଜିନିଷଟା ଏଇଠି ରିପିଟ୍ ହବ ଏଚ୍ ଏପଟେ କ'ଣ ରହିବ OH ଏଠି COONH4 ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଷ୍ଟେପ୍ରେ କ'ଣ କହିଥିଲା ଡିହାଇଡ୍ରେସନ୍ ହବ ଗୋଟେ ନୁହଁ ଦୁଇଟା ନୁହଁ ତିନି ତିନିଟା ମଲିକୁଲ ଡିହାଇଡ୍ରେସନ୍ ହବ ତ ଏମିତି କଲି ଗ୍ଲିସେରଲ୍ ହିଟ୍ ଦେଇଦେଲ ତ ଏଇଠୁ ଗୋଟେ ଡିହାଇଡ୍ରେସନ୍ ହେଇକି ଏଠି କ'ଣ ହେଇଯିବ ଡବଲ୍ ବଣ୍ଡ ଏଇଠୁ ଗୋଟେ ଡିହାଇଡ୍ରେସନ୍ ହେଇକି ଏଠି କ'ଣ ହେଇଯିବ ଡବଲ୍ ବଣ୍ଡ ହେଲା ଏଇଠୁ ଗୋଟେ ଡିହାଇଡ୍ରେସନ୍ ହେଇକି ଏଠି କ'ଣ ହେଇଯିବ ତମର ଆସିବ OH ଫାଷ୍ଟ କି OH ଆସିବ ତାପରେ ଏଇଠୁ କ'ଣ ଅଛି ଏନ୍ ସେ NH4ଟାରୁ କ'ଣ ସବୁ ତିଆରି ହେବ NH3 ସେଇ NH3 ଆସିକି ଏଇଠି ହିଟ୍ ହେବ ହେଲା ତ ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ନ ଯାଇକି ଏବେ ଆଗ ଜାଣିଥା ଗୋଟେ ଷ୍ଟେପ୍ କଲି ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଷ୍ଟେପ୍ରେ ଏତିକି କର ଆଗ ଏଠି ଡବଲ୍ ଏଠି ଡବଲ୍ ଏଇଟା OH ଏଇଟା OH ଏଇଠି ହେଇଛି COONH4 ଏଠି ଅଛି COONH4 ଏତିକି ଅଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇଥିରେ ଆମେ ସେକେଣ୍ଡ ଷ୍ଟେପ୍ଟା କରିବା ସେକେଣ୍ଡ ଷ୍ଟେପ୍ଟା କ'ଣ ଦେଇଛି ଡିକାର୍ବୋକ୍ସିଲେସନ୍ ରିଙ୍ଗ କ୍ଲୋଜର୍ଟା ଲାଷ୍ଟକୁ ଆସିବ ଡିକାର୍ବୋକ୍ସିଲେସନ୍ ମାନେ ଏଠୁ କ'ଣ ଯିବ ଇଏ ଦେଖ ଏଇଠୁ ଡିକାର୍ବୋକ୍ସିଲେସନ୍ ମାନେ ଏଇଠୁ ଏତକ କ'ଣ ହେଇଯିବ CO2 ଏଠି କିଏ ରହିଲା NH3+H ମୁଁ NH3 ଆଉ CO2 ବାହାର କରିଦେଲି ଦେଖ ବାହାର କଲି କ'ଣ NH3+CO2 ତ ବଳିବ କ'ଣ ଗୋଟେ ଏଚ୍ ଏଚ୍ଟା ଆସିକି ଏଇଠି ଲାଗିଯିବ ହେଲା ତା ମାନେ ଏଇ ପଟୁ ଗୋଟେ ବି ସେମ୍ଟା ହେଇଥିବ ତ କେତେଟା NH3 ବାହାରିବ ଦୁଇଟା କେତେଟା CO2 ବାହାରିବ ଦୁଇଟା ହେଲା ତ ପ୍ଲସ୍ ଏଇ ଟୋଟାଲ୍ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ଟା କ'ଣ ହେଉଛି ଏମିତି ଏବେ ହେଇଯିବ ଏଠି କ'ଣ ଅଛି OH ଏଠି କ'ଣ ଅଛି OH ଏଇଠି ଲାଗିଲା କିଏ ଏଚ୍ ଏଠି ଲାଗିଲା କିଏ ଏଚ୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୋର ସବୁ ତକ ଆସିଲା ଖାଲି ଏଇ ଜାଗାରେ ରିଙ୍ଗଟା ଲାଗିବ ଆଉ NH ହେଲେ ହେଇଯିବ ଦେଖ ତମ ରିଆକ୍ସନ୍ରେ ବର୍ତ୍ତମାନ କିଏ ଅଛି NH3 ଦେଖିଲ ତମେ ଏଇ ଏଇ ଷ୍ଟେପ୍ଟାରେ କ'ଣ କରୁଛ ଏଇଥିରେ NH3 ଦେଇକି ହିଟ୍ ହେଉଛି ସପୋଜ୍ ଏଠି NH2 ଲେଖିଲି ହେଲା ଏଠି ଦୁଇଟା ଏଚ୍ କରିଦିଅ ଆଉ ଟିକେ କ୍ଲିଅରଲି କରିବା କି ହଉ ଏଚ୍
एंदी उफ आउ थरे ए साइड रे लिखि दउ छी ए स्ट्रक्चर टा को आउ थरे लिखु छी हला ठीके सेठी टिके कम जगह रे ये कर देली बोली एडजस्ट करली बोली ठीके हला नै तमे सेठु लिखि दबो एटा देखि कि म आगो कर दिए तापर देखि दियो एमति अछि एठी ओ एच एठी कोन अछि ओ एच हला एठी एमति एन लिखिबो एच लिखिबो एच एटा लिखिया को वाई शेप रे चाहंथिली सेठी सीधा हे गला बोली असुविधा टा हला बर्तमान ए जगटा को देख एक दुई तीन चार चार्टा एच दीटा ओ कौन है टू एच टू है ये जगटा क्या सहित लगुच एन सहित तो तुम प्रडक्टा कौन हो देख एमती एमती ये कौन हो एन एच ये डबल डबल तो यहाँ कौन या ना होगा पाइरोल हो तो ये कतेटा एन एच थ्री यूज हो गोटे तो ये बलब कतेटा गोटे यूज हो गले गोटे एन एच थ्री दीटा सीओ टू प्लस यठू के वाटर बाहर दीटा वाटर तो फाइनाल प्रडक्टा हूँ एतक जानी है कर दियो तापर देखिबा नेक्स्ट आगो ठीक रे आउ थरे देखिके याकु कंप्लीट कर तापर नेक्स्ट रिएक्शन को जीव है देख थर्ड टा कह देख थर्ड मेथड ऑफ प्रिपेरेशन रे कौन कहली थर्ड रे एमती अच्छे तुम पाखे अच्छी यहाँ सोसिनिक डायलिहाइड ओके थ्री रे कहली फ्रॉम सोसिनिक डायल्डिहाइड ओके फ्रॉम सोसिनिक डायल्डिहाइड जो सोसिनिक डायल्डिहाइड रु कहबी आम एपर ना सोसिनिक डायल्डिहाइड इज हीटेड विथ कौन कहली हीटेड विथ एन एच थ्री टू गिव कौन है टू गिव एटा पाइरोल है देख कमती हूँ रिएक्शन टा तो सोसिनिक डायल्डिहाइडा एटा सी एच टू सिंगल बॉन्ड सी एच टू ये गोटे सी एच डबल बॉन्ड ओ ये गोटे सी एच डबल बॉन्ड ओ एटा है गला सोसिनिक डायल्डिहाइड ओके सोसिनिक डायल्डिहाइड रे किटोइनोल टोटोमरिज्म तुम करदब एम लिखिदब टोटोमरिज्म है टोटोमरिज्म हेले कौन हो ना यहाँ देख सी एच एटि री एच एटि डबल बन ये रहा सी एच एटि रोएच एटि री एच ओ एच बर्तमान यहाँ सिंपल ये रही तुम कौन इनोल फॉर्म रे तुम कौन कर एन एच थ्री हिट देदेव तो ये एच जेमती लिखी थे वाई शेप रे एन एच थ्री लिखिदेव टू वाटर माइनस करदेव तो तुमको डायरेक्ट मिल जाऊँ कौन एटा एन एच प्लस कौन हो जा टू एच टू तो यहाँ हो गला तुम कौन पाइरोल है थर्ड मेथड जानपार फोर्थ मेथड को जा फोर्थ मेथड कहे फ्रॉम सोसिनिमाइड फ्रॉम सोसिनिमाइड ओके सोसिनिमाइड रु कम प्रिपेरेसन हो लिखिदेव सोसिनिमाइड इज हीटेड विथ का सहित सोसिनिमाइड को हीट कर ना जिंक डस्ट है जिंक डस्ट टू गिव पाइरोल ओके जिंक डस्ट हीट करदे कौन हो पाइरोल तो सोसिनिमाइड टा किए ये
ଏମିତି ଲେଖିଥିଲେ ହେଇଥାନ୍ତା ହରାଇଜଣ୍ଟାଲି, ମୁଁ ତାକୁ ଭର୍ଟିକାଲି ଲେଖୁଛି। ଏଇଠି ରହିବ ଏନ୍ଏଚ୍, ଏଇଟା ଏଇଠି ରହିବ ଡବଲ ବଣ୍ଡ ଓ, ଡବଲ ବଣ୍ଡ ଓ ହବ। ଏଇଥିରେ ବି ଫାଷ୍ଟ କି ଟଟୋମରିଜିମ କରିବ, ଟଟୋ ମରିଜିମ। ଦେଖ ଏଇଠି ଗୋଟେ ଏଚ୍ ଅଛି, ଏଚ୍ଟା ୟା ପାଖକୁ ଆସିବ, ବଣ୍ଡଟା ଏଠିକି ଆସିବ, ଏଇଟା ଏଠିକି ଯିବ ହେଲା। ଏଠି ବି ସେମ୍ଟା, ଏଚ୍ ଏଚ୍ଟା ଆସିବ ୟା ପାଖକୁ, ଏଇ ବଣ୍ଡଟା ଏଠିକି ଯିବ, ସରି ଏଇ ବଣ୍ଡଟା ଏଠିକି ଆସିବ, ଏଇ ବଣ୍ଡଟା ୟା ଉପରକୁ ଯିବ, ଓ ଉପରକୁ ବଣ୍ଡ ଯିବ ହେଲା। ଏପଟେ ଯାହା କରିଛ ଏପଟଟା ସେଇଆ, ଟିକେ ଖାଲି ଓଲଟା ବୁଲେଇଦେଲି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ତ କରୁ କରୁ। ହଉ ଠିକ୍ ଅଛି, ଦେଖ ଏଇଠି ହେଇଗଲା କ'ଣ, ସି ଏଚ୍ ଟୁ ଥିଲା ଏଇ କର୍ଣ୍ଣର ଗୁଡ଼ାକରେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ରହିବ ସି ଏଚ୍ ସିଙ୍ଗିଲ ବଣ୍ଡ କ'ଣ ହେଇଯିବ ସି ଏଚ୍, ଏଇଠି କ'ଣ ହେଇଯିବ ଡବଲ ବଣ୍ଡ ସି, ଏଠି କ'ଣ ହେଇଯାଉଛି ଓ ଏଚ୍, ଏଠି ହେଇଯାଉଛି ଡବଲ ବଣ୍ଡ ସି, ଏଠି ହେଇଗଲା ଓ ଏଚ୍, ଏଇଠି କ'ଣ ଅଛି ଏନ୍ ଏଚ୍ ହବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଯଦି ଜିଙ୍କ ଡଷ୍ଟ ଦେଉଛେ, ଜିଙ୍କ ଡଷ୍ଟର କାମ କ'ଣ, ଜେଡ଼େନ୍ଟା ଓକୁ ନେଇଯିବ, ଜେଡ଼େନ୍ ଓ ହେଇକି ପଳେଇବ ହେଲା। ଜିଙ୍କ ଡଷ୍ଟ ହିଟ୍ ଦେଇଦେଲ ତ ଜିଙ୍କରୁ ଏଠୁ ଗୋଟେ ଓ ଏଠୁ ଗୋଟେ, ଦୁଇଟା ହେଇକି ଟୁ ଜେଡ଼େନ୍ ଓ ହେଇକି ପଳେଇବ, ତ ବଳିଯିବ ତମର କି ଏଇଟା ଡବଲ ବଣ୍ଡ ଏନ୍ ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ଜେଡ଼େନ୍ ଓ, ତ ୟା ନାଁ କ'ଣ ହେଇଯାଉଛି ପାଇରୋଲ ହେଲା, ବୁଝିହେଲା। ଲାଷ୍ଟ ପ୍ରିପାରେସନ କହୁଛି ଫିଫ୍ଥରେ, ଏମିତି ଫିଫ୍ଥରେ ଏଇଟା କହିପାରିବା ଫ୍ରମ୍ ଫ୍ୟୁରାନ, ଫ୍ୟୁରାନରୁ କେମିତି ତିଆରି ହୁଏ, ଫ୍ୟୁରାନ ଆଣ୍ଡ ଆମୋନିଆ ଏନ୍ଏଚ୍ ଥ୍ରୀ ଇଜ୍ ହିଟେଡ୍ ଇନ୍ ପ୍ରେଜେନ୍ସ ଅଫ, କାହା ପ୍ରେଜେନ୍ସରେ ହିଟ୍ ହୁଏ, ଇନ୍ ପ୍ରେଜେନ୍ସ ଅଫ୍ ଆଲୁମିନା ଏଲ୍ ଟୁ ଓ ଥ୍ରୀ ଆଟ୍ ହାଇ ଟେମ୍ପରେଚର, ହାଇ ଟେମ୍ପରେଚରରେ ଇନ୍ ଷ୍ଟିମ, ଷ୍ଟିମରେ ହାଇ ଟେମ୍ପରେଚର ଦେଇକି ଯଦି ହିଟ୍ କରିବ ଗିଭ୍ସ କ'ଣ ପାଇରୋଲ, କ'ଣ ଦିଏ ପାଇରୋଲ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଏଥିରୁ କ'ଣ ପାଇବ, ଏଇଟା ଡାଇରେକ୍ଟ ନେଇଯାଅ ଫ୍ୟୁରାନ, ମାନେ ଏଠି କ'ଣ ଥିବ ଓ ହେଲା, ଇଏ ହେଇଗଲା ଫ୍ୟୁରାନ, ଫ୍ୟୁରାନରେ କ'ଣ କହିଲି ଏନ୍ ଏଚ୍ ଥ୍ରୀ ଦେବ, ହେଉଛି ଏ ଏଲ୍ ଟୁ ଓ ଥ୍ରୀ ଦେବ, ଷ୍ଟିମ ଭେପର ବା ହିଟ୍, ଷ୍ଟିମରେ ହିଟ୍ ଦେବ। ତ ଯେମିତି ଏଠି ଗୋଟେ ଏମିତି ଲେଖୁଥିଲ ଏଚ୍ ଏନ୍ ଏଚ୍ ଆଉ ଗୋଟେ ଏଚ୍, ତ ଏଇଠୁ ଏଚ୍ ଟୁ ଓ ନେଇଯିବ ହେଲା, ଏଠୁ ଏଚ୍ ଟୁ ଓ ନେଇଗଲେ ତମର ବଳିଯାଉଛି କିଏ ଏଇଟା, ଓ ଏଇଟା ଯାହା ଥିଲା ରହିଲା, ଏଠି ଖାଲି ଏନ୍ ଏଚ୍ଟା ଲାଗିଯିବ, ପ୍ଲସ୍ କ'ଣ ବାହାରି ଯାଉଛି ଏଚ୍ ଟୁ ଓ, ତ ଏଇଟା ତମର କ'ଣ ହେଇଗଲା ପାଇରୋଲ, ପାଇରୋଲ, ବୁଝିହେଲା। ଏତିକି ଥିଲା ତମର ମେଥଡ଼ସ ଅଫ୍ ପ୍ରିପାରେସନ, ପ୍ରିପାରେସନ ପରେ ଆମେ କେଉଁଠିକି ଯିବା ନା ପ୍ରପର୍ଟିଜ, ଓକେ। ପ୍ରପର୍ଟିଜରେ ଫାଷ୍ଟକି ଆମେ କ'ଣ ଲେଖନ୍ତି ନା କେମିକାଲ ପ୍ରପର୍ଟିଜ, ଏ ସରି ଫିଜିକାଲ ପ୍ରପର୍ଟିଜ ହେଲା, ଫିଜିକାଲ ପ୍ରପର୍ଟିଜରେ କ'ଣ ଆସିବ ନା ଏଇଟା ହେଉଛି କଲରଲେସ୍ ଲିକ୍ୱିଡ, କଲରଲେସ୍ ଲିକ୍ୱିଡ, ଯଦି କଲରଲେସ୍ ଲିକ୍ୱିଡ ହେଲା ୟା ବଏଲିଂ ପଏଣ୍ଟ କେତେ ଥିବ ନା ବଏଲିଂ ପଏଣ୍ଟ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 131 ଡିଗ୍ରୀ ସେଣ୍ଟିଗ୍ରେଡ୍, ଏଇଟା ହ୍ୱେନ୍ ଏକ୍ସପୋଜ୍ଡ ଟୁ ଏୟାର, ଏକ୍ସପୋଜ୍ ଟୁ ଏୟାର ୟା କଲର୍ କ'ଣ ଥିଲା କଲରଲେସ୍ ହେଲା, ବିକମ୍ସ ବ୍ରାଉନ, ଯଦି ଏୟାରକୁ ୟାକୁ ଏକ୍ସପୋଜ୍ କରିଦେବ ଏ କେଉଁ କଲର୍ ହେଇଯାଉଛି ବ୍ରାଉନ କଲର୍ ହେଇଯାଉଛି, ଓକେ। ଏଇଟା ଥିଲା ତାର କ'ଣ, ଆଚ୍ଛା ୟାର ସ୍ମେଲଟା କେମିତି, ସ୍ମେଲ୍ସ ଲାଇକ୍
क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म रा जेमिति स्मेल यार अभी सेमिति स्मेल ला सॉल्युबल इन वाटर जेहेतु एनएच अछि हाइड्रोजन बर्निंग हे परे बोली सॉल्युबल इन वाटर, सॉल्युबल इन वाटर रीजन जति पचाथिबो बे कह परिबो ड्यू टू हाइड्रोजन बर्निंग हबा। अच्छा जान परला फिजिकल प्रॉपर्टीज तो डायरेक्ट चलो कोठे की जीवा केमिकल प्रॉपर्टीज को, केमिकल प्रॉपर्टीज ओके। केमिकल प्रॉपर्टीज रे फास्ट की कौन कह करियो देखो फास्ट प्रॉपर्टी टा अच्छी एम्फोटेरिक इन नेचर, कौन कहली एम्फोटेरिक नेचर। तुम कह सर एम्फोटेरिक नेचर कौन माने यार बोथ बेसिक कैरेक्टर भी थी वो एसिड कैरेक्टर भी थी वो, बेसिक कैरेक्टर माने से एसिड सहित रिएक्शन कर बेसिक कैरेक्टर माने से ये जो एसिडिक कैरेक्टर माने से बेस सहित रिएक्शन कर तो दि प्रकार रिएक्शन देखले मुपरि यहाँ हूँ तुम्हारा कौन ये एम्फोटेरिक तो ए रे कहली ए रे बेसिक कैरेक्टर है तो बेसिक कैरेक्टर जो कह इटा हूँ इट इज ए वीक बेस किंतु बेस है डीजे वीक बेस ये कौन हुए बेस बोली रिएक्ट्स विथ रिएक्ट्स विथ HCl टू गिव कौन है जीवा क्रिस्टल्स क्रिस्टलाइन क्रिस्टलाइन HCl ला कौन कहते हैं क्रिस्टलाइन HCl हवा। अच्छा किंतु दिस ए जो क्रिस्टलाइन HCl इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन इन प्रेजेंस ऑफ जोटा आम कहते कि कौन है जे ये ब्राउन कहीं हुए तार रिजनटा इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन यहाँ कौन है पॉलीमराइजेस इट पॉलीमराइजेस टू ब्राउन रेजिन गोटे रेजिन तैयारी हो जाए पॉलीमर हो जाए तेणुक कलर टा कौन है जाए ब्राउन रेजिन है यहाँ वीक बेस कौन पाई है तार भी रेजिन थी दरकार है रिएक्शन टा लिखिद आज द लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इज इनवॉल्व्ड इन इज इनवॉल्व्ड इन aromatization aromatization or delocalization delocalization in कौन है जब delocalization in को थरे ring ला रिंग रो आरोमाटिसिटी किंवा डीलोकलाइजेशन जेहेतु एटा यूज हो जाऊ इट्स अवेलेबिलिटी बिकम्स लेस जदि लोन पेयर रो अवेलेबिलिटी लेस हो जीवो डोनेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर becomes difficult so it is weak Lewis base okay बुझेला। अच्छा देख
ଏଇଟା ଆମେ ରିଆକ୍ସନଟା କରିକି ଦେଖେଇବା ବେଶୀ ସେଠିର ଏମିତି ରହେ ତମର କ'ଣ ପାଇରୋଲ, ଏଇଟା କ'ଣ ହେଇଗଲା ପାଇରୋଲ। ପାଇରୋଲରେ କ'ଣ ଦେଉଛ HCl, ଓକେ HCl ଦେଲେ ସେ କ'ଣ ହେଇଯିବ ଏମିତି ହେଇଯିବ। ଏହେ ଏଇଟା କ'ଣ ଏମିତି ଦୁଇଟା ଏଚ୍ ଏଠି ଲାଗିଯିବ, ଏଠି ଗୋଟେ କେଉଁ ଚାର୍ଜ ରହିବ ପ୍ଲସ୍, ଏ ଯେହେତୁ ଏଇ ରିଙ୍ଗରେ ପ୍ଲସ୍ ଅଛି ତା ସାଇଡ଼ରେ ଗୋଟେ ଆୟନ୍ ପେୟାର ପାଇଁ Cl ମାଇନସ୍ ରହିବ, ହେଲା ଭିତର ଦିଅ କି ବାହାର ଦିଅ ଯେଉଁଠି ଦେଲେ ଚଳିବ ଆୟନ୍ ପେୟାର। ଏଇଟା ଏବେ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ପ୍ରେଜେନ୍ସରେ କ'ଣ ହେଉଛି ପଲିମରାଇଜେସନ, ପଲିମରାଇଜେସନ ହେଇଗଲେ କିଛି ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର ତା'ର ଲେଖିବା ଦରକାର ନାହିଁ, ଖାଲି ଏମିତି ମେନସନ୍ କରିଦେବ ବ୍ରାଉନ୍ ରେଜିନ୍। ଏଇଟା କ'ଣ ହେଇଯାଉଛି ବ୍ରାଉନ୍ ରେଜିନ୍ ହେବ। ଯଦି ବ୍ରାଉନ୍ ରେଜିନ୍ ହେଇଗଲା ଏଇଟା ହେଉଛି ତୁମର ଇଏ ବେସିକ୍ ନେଚର ବୋଲି ପ୍ରୁଭ ହେଲା। ଏବେ ବିରେ କ'ଣ କରିବା ଏସିଡ଼ିକ୍ ନେଚର, କ'ଣ କହିଲି ଏସିଡ଼ିକ୍ ନେଚର ବୋଲି ପ୍ରୁଭ କରିବା, ତା'ମାନେ ଇଏ ଗୋଟେ ବେସ୍ ସହିତ ରିଆକ୍ସନ୍ କରୁଥିବ ହେଲା। ତ ଇଟ୍ ବିହେଭ୍ସ ଆଜ୍ ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ୱିକ୍ ଏସିଡ଼, କ'ଣ କହିଲି ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏ ୱିକ୍ ଏସିଡ଼। କାହିଁକି ୱିକ୍ ଏସିଡ଼ ସେଇଟା ଦେଖିବା। ତ ଏମିତି ଲେଖିଦେବା ୱିଥ ୱିଥ KOH ଆଣ୍ଡ ଗ୍ରିଗନାଟ୍ସ ରିଏଜେଣ୍ଟ RMGX ଦେ ଫର୍ମ ସଲ୍ଟସ, ହେଲା ଏଇଥିରୁ ଆମେ ଜାଣିପାରୁଛେ ଏମାନେ କ'ଣ ହେଉଛନ୍ତି ୱିକ୍ ଏସିଡ଼ିକ ମାନେ ଏସିଡ଼, ହେଲା। ଦେଖ ଏମିତି ହେଇଯାଏ NH, ଏଠି ରହିଲା ଡବଲ ବଣ୍ଡ, ଏଇଥିରେ କ'ଣ ଦେଲି KOH, ତ ଏଇଟା OH ମାଇନସ୍ଟା ଏଠୁ କ'ଣ ନେଇଯିବ H ପ୍ଲସ୍, ଏଇଟା ହେଇଯିବ N ମାଇନସ୍, ତ ତୁମକୁ କ'ଣ ମିଳିବ ଏମିତି ଏଇଟା N ପ୍ଲସ୍ ଏ ସରି N ମାଇନସ୍ କେ ପ୍ଲସ୍, ପ୍ଲସ୍ କ'ଣ ହେଇଯିବ H2 ସଲ୍ଟ ପ୍ଲସ୍ ୱାଟର, ୟା ନାଁ କ'ଣ ପାଇରୋଲ ପୋଟାସିୟମ, ୟା ନାଁ ହେଉଛି ପାଇରୋଲ ପୋଟାସିୟମ ବା ପୋଟାସିୟମ ପାଇରୋଲ, ହେଲା। ଆଉ ଗୋଟେ ଗ୍ରିଗନାଟ ସହିତ କରିପାରିବ ଏମିତିଆ, ହେଲା ତୁମ ପାଖରେ ଅଛି ଏପଟେ ଥିଲା କ'ଣ ପାଇରୋଲ, ଆଉ ଥରେ ନେଲି ପାଇରୋଲ NH, ଏଠି ଏଇଟା ଏଇଥିରେ ଗ୍ରିଗନାଟ୍ସ ଦେଲି R ମାଇନସ୍ MGX ପ୍ଲସ୍, ତ ଏଇଟା କ'ଣ ନେଇଯିବ ଏଚ୍ ପ୍ଲସ୍, ଏଇଟା ଏଠିକି ମାଇନସ୍ ହେବ, ତ ଏଇଟା କ'ଣ ହେଇଯିବ ନା ତୁମର ଏମିତି ହେଇଯିବ। ଏଠି ରହିଲା N ମାଇନସ୍, ୟା ପାଖରେ ଇଏ ପେୟାର ହେଇକି କି ଥିବ ଆୟନ୍ ପେୟାର ଏମିତି MgBr ବା MgX ପ୍ଲସ୍ ହେବ, ପ୍ଲସ୍ ଆରଟା କ'ଣ ହେଇଛି RH ଆଲକେନ, ଆଲକେନ୍ ପ୍ଲସ୍ ଏଇଟା କ'ଣ ହେଇଯାଉଛି ପାଇରୋଲ, ପାଇରୋଲ ମ୍ୟାଗ୍ନେସିୟମ ହାଲାଇଡ଼, ପାଇରୋଲ ମ୍ୟାଗ୍ନେସିୟମ ହାଲାଇଡ଼। ତ ଏଇ ଦୁଇଟା ରିଆକ୍ସନ୍ ଦେଖାଉଛି ଏସିଡ଼ିକ୍ ନେଚର ଅଫ୍ ପାଇରୋଲ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଏତିକି ପରେ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଆମେ କେଉଁଠିକି ଯାଇପାରିବା ନା ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଫିଲିକ୍ ସବଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନ୍, ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଫିଲିକ୍ ସବଷ୍ଟିଚ୍ୟୁସନ୍ ରିଆକ୍ସନ୍ ଇନ୍ ପାଇରୋଲ, ହେଲା। ତ ଏଇଟା ଇଜି, କ'ଣ ନା ଏଇଟା ବି ଦୁଇଟା ପୋଜିସନ୍ରେ ହେଇପାରିବ, କେଉଁଠି କେଉଁଠି C2ରେ ଆଉ ଗୋଟେ କେଉଁଠି C3ରେ, ତ ଏମିତି ନେଇଯାଅ ପାଇରୋଲ ଡବଲ ବଣ୍ଡ ଏଠି NH, ଓକେ ଏଇଥିରେ ଏମିତି ହେଇଗଲା ଆଟାକ୍ ଆଟ୍ C2, ହେଲା କିଆଟା କରିବ ଇ ପ୍ଲସ୍ ଦେଉଛେ ନା, ତ ଏମିତି ହେଇଯିବ କେତେଟା ରିଜୋନେଟିଂ ଆସେ C2ରେ ତିନିଟା, ତ ଏଇଟା ଏଠିକି ବୁଲିବ ଏଠି ଲାଗିବ ଏଇଟା, ତ ଫାଷ୍ଟ ଷ୍ଟେପ୍ରେ ଏମିତି ହେଇଥିବ ଏଚ୍ ଇ, ଏଠି କ'ଣ ହେଇଥିବ ପ୍ଲସ୍ ଡବଲ, ନେକ୍ସଟ ଷ୍ଟେପ୍ରେ ଏଇଟା ଏଠିକି ବୁଲିବ ତ ତୁମ ରିଜୋନେଟିଂ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ଟା ଏମିତି ହେଇଯିବ।
एच ई थी प्लस हम तो एबे लोन पेयरटा एठिक आस तो तुम थर्ड रिजोनेटिंग स्ट्रक्चरटा एमती हो डबल एठी एन एच एठी प्लस एठी रहिला एच ई एठी डबल ओके बर्तमान एटा थिला तमरा सी टू रे आमे सी थ्री रे कर आट सी थ्री केतेटा रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर आसे ना ए सी थ्री रे दीटा रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर आसो तो एमती फास्टा एया एन एच डबल एठी लागी थिबो एच एठी ई एठी प्लस तो यहाँ एठी आसी पारे केवल किए आसीबो ना ए लोन पेयरटा एठी आसीबो हला तो तमरो सेकंड स्ट्रक्चरटा केमती हो जाउची एमती एठी रहिला एच एठी रहिला ई एठी डबल या उपरे प्लस एठी एच एठी डबल हला तो एठी बेसी रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर हेतिबारु या तळे लिखी दबो कोन मोर स्टेबल कार्बोनियम आयन कार्बोनियम आयन तो बर्तमान ये कार्बोनियम आयन टा मोर स्टेबल जो आम कहपर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन ट्यूशन इज प्रिफर्ड आट प्रिफर्ड आट सी टू पोजिशन हम ये लिखिपर ताल एग्जाम्पल गुड़ाक कर कथे खाली लेख केमती कर आगु एपटे कौन करदब पायरोल लिखिदि पायरोलटा कौन एटा ओके पायरोल लिखिकी एमती गोटे गार पकईदे ऊपर तल पर्यंत रिएक्शन खाली कर फास्ट स्टेप एटा कली कौन नाइट्रेशन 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 रिएजेंट कौन एच एन ओ थ्री का प्रेजेन्स आसीटिक नाइट्राइड सी एच थ्री सी ओ होल टू ओ के टेम्परेचर रे 10 डिग्री सेंटीग्रेड कौन से टू नाइट्रो पाइरोल ये कौन एन ओ टू प्लस कौन एच टू तो या ना कौन टू नाइट्रो पाइरोल आसीबो सेकेंड रिएक्शन सल्फोनेशन ओके सल्फोनेशन कौन एथेरे लगे एसओ थ्री पीरीडिन दे पार एच टू एसओ फोरटा डायरेक्ट देले हुए ना कहीं या सहित से रिएक्शन कर तो एसओ थ्री पीरीडिन दिजिव 100 डिग्री सेंटीग्रेड रे किछि ना डायरेक्टली नहीं कि सेकेंड पोजिशन लगे दि ये कौन एसओ थ्री एच हम प्लस कौन हो जाए एच टू ठीक अच्छे सल्फोनेशन सरला आग को चल ठीक अच्छे आम करवा क्लोरीनेशन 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 क्या प्रेजेन्स कली सीएल टू दे सीएल टू न देखी मुझे सपोज नी एसओ टू सीएल टू सल्फोनिल क्लोराइड है कौरे नी सल्फोनिल क्लोराइड और या को कहते सल्फ्यूरिल क्लोराइड 0 डिग्री सेंटीग्रेड रे नेली जदि ताले एथे गोटे पिकुलियर प्रोडक्ट हुए कना एठी एनएच रहला तमरो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन टा गोटे दीटा जगार न है कि चारटा जाक जगार हबो खाली क्लोरीन नै थिले गोटे जगार हेथांता एटा चारटा जगार हबो तो या ना कोन हे जाउची 2 3 4 5 टेट्रा क्लोरो पाइरोल है पाइल ए क्लोरीनेशन जानी है आयोडिनेशन करने को जामती लिखिली आयोडिनेशन
आयोडिनेशन रे कौन हो जाऊँगी ना मुझे यहाँ देवी आई टू आउ के आई सल्यूशन आकोस मीडियम रे देवी है तो ये भी गोटे दीटा जगार नुह चारिटा जाक जगार हो आई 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 है तो या ना कौन हो टू थ्री फोर फाइव टेट्रा आइडो पाइरोल ओके टेट्रा आइडो पाइरोल बुझेला एबे चल जीबा फ्रीडेल क्राफ्ट आसेलेसन कौन कहली फ्रीडेल क्राफ्ट आसाइलेसन है फ्रीडेल क्राफ्ट आसाइलेसन रे कौन कर आसीटिक नाइट्राइड नहीं जाओ केते डिग्री सेंटीग्रेड रे 250 डिग्री सेंटीग्रेड रे कौन हो ना इटा इटे कौन लगिज ना एन एच ये रहा पाइरोल रिंग तो आम आसाइलेसन मान ये कौन करवा सीओ सी एच थ्री तो या ना कौन हो टू आसीटिल पाइरोल टू आसीटिल पाइरोल पाइल अच्छा फ्रीडेल क्राफ्ट आल्काइलेसन करवा फ्रीडेल क्राफ्ट आसा आल्काइलेसन आल्काइलेसन रिएजेंट कौन दे ना सीटा जान सी एच थ्री सी एल दि ना सी टू एच फाइव सी एल दि जोटा हेल्ले गोटे आल्किल क्लोराइड दब किंतु एल सी एल थ्री दबनी कही बार बार एगुड़ाक एल सी एल थ्री न दे कौन दि हुए एस एन सी एल फोर तो ये कौन हो ना यहाँ एन एच ये रहा यहाँ ये रही सी टू एच फाइव तो या ना कौन हो टू इथाइल पाइरोल टू इथाइल पाइरोल ओके तापरे देख आहरी रिएक्शन अच्छी कहली राइमर टाइमन रिएक्शन मन थे राइमर टाइमन रिएक्शन रे रिएजेंट कौन हुए सी एच सी एल थ्री थ्री के एच इटा देले सी एच ओ ग्रुप टे इंट्रोड्यूस हुए कौटी ताल हम यहाँ सी एच ओ एठ लगे कौन कहती फॉर्मिल ग्रुप है तो या ना कौन हो टू फॉर्मिल पाइरोल है और या को कहती यार आ गोटे ना हूँ पाइरोल टू कार्बाल्डिहाइड बा खाली आल्डिहाइड आल्डिहाइड ग्रुप इंट्रोड्यूस है रायमन टाइमन रिएक्शन है खाली से नुह एथेरे कोल्ब्स स्कीमिड कार्बोक्सिलेशन भी हुए देख कर दूच एंड कली कोल्ब स्कीमिड कार्बोक्सिलेशन कहा द्वारा हुए ना के टू सी ओ थ्री देले के टू सी ओ थ्री हिट देले कौन हो तुम कार्बोक्सिलेसन हम कार्बोक्सिलेसन मान गोटे कार्बोक्सिलिक एसीड ग्रुप आसव तो कौ पोजिशन आसला ये पोजिशन तो या ना कौन हो पाइरोल टू कार्बोक्सिलिक एसीड ये सब गुड़ाक अंडर कौन अच्छी इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन है तो आ गोटे रिएक्शन आम कर कपलिंग रिएक्शन का सहित तो हुए मन थी जदि बीडीसी सहित तो, सी बीडीसी रो कौन लिख एच एन दि बीडीसी एटा एपटे रन डबल बंड एन सी एल हम इटा बीडीसी बीडीसी सहित रिएक्शन कले कौन होटा एन एच यू एचटा हटव ये तुम किए लगे एन डबल बंड एन एपटे रखिदेल सी सिक्स एच फाइव आजो बंडटा ये रहा तो या ना कौन हो टू फिनाइल आजो
पाइरोल टू एतक हला फिनाइल आजो एटा हला पाइरोल टू पोजिशन लागिचे टू फिनाइल आजो पाइरोल ओके एटा जदि हला आमे करि परिबा आ गोटिए मात्र रिएक्शन लास्ट इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शन करि परिबा एटा रिएक्शन विथ मालिक एनहाइड्राइड हाँ ये देख गोटे एच अच्छे ये गोटे एच थी ये दुटा पोजिशन कौन सी जगार तुम किए अच्छे पाइरोल हाँ तो यही जगार एच एच ये दुटा एम पल पल तुम कौन हम यहाँ गोटे प्रडक्ट दूसरी एमतीटा देख ये रनएच एटी रहा डबल एटी रहा रिंग कू रिंग ना एमती फाइव मेम्बर्ड एटी ऑक्सीजन डबल बंड ओ एटा है टू पोजिशन मालिकानाहीटा लग जाए ओके एतिकला तुम कौन इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन ओके आहरी अच्छे रिडक्शन ऑक्सीडेशन रिंग ओपनिंग रिंग एक्सपेंशन ओके देख आज पाई देखी था रेस्ट पार्टा को काली देखी इंट्रोडक्शन टू सिक्स मेंबर्ड हेट्रोसाइक्लिक को जाए कि ना यहाँ को सारे भी 15-20 मिनिट पढ़ले सर जाता था रिस्क नियोना एतिक ही देखी था आग को पर देखना आग को काली दीटा वीडियो देवी गोटे 20 मिनिटिया गोटे 50 मिनिटिया है तो ताको देखी देखीद